السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث طويل القرآن هو حبل الله المتين من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم رواه الإمام الهمام المسلم رواه الإمام الهمام الترمذي في جامعه صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز دوستو آج 9 جنوری 2022 پر روز اتوار ہے اور آپ کے یہاں بہاولپور شہر اڈہ 16 میل میں حضرت مولانا سجاد حسین شاہ صاحب دامت برکاتہم کی دعوت پر خلوص پر میں آپ کی خدمت میں موجود ہوں۔ میرے دوستو، میری گفتگو کا عنوان ہے عظمت قرآن اور فضیلت اہل علم۔ میں چاہوں گا میں اسی عنوان کے مطابق آپ کی خدمت میں چند باتیں کہہ پاؤں، بس آپ توجہ میری طرف رکھیں، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات سنیں۔ رب کریم نے چاہا انشاءاللہ تعالی آپ کا وقت ضائع نہیں ہوگا۔ میرے دوستو، عظمت قرآن پر ایک بات میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ ابھی شاہین ختم نبوت حضرت مولانا اللہ وسایہ دامت برکاتہم العالیہ کے ہاتھوں ان خوش قسمت بچوں کی دستار بندی ہوئی ہے جنہوں نے قرآن کریم کو اپنے سینے میں جمع کیا ہے۔ حضرت شاہ صاحب کے اس مدرسے اور اس گلشن کو دیکھ کر میرے دل سے ان کے لیے دعائیں نکلتی ہیں۔ یقین مانیں، یہی وہ لوگ ہیں جو دنیا میں بھی اللہ رب العزت کی نظر میں قیمتی ہیں اور آخرت میں بھی قیمتی رہیں گے۔ میرے دوستو، مبارکباد کے مستحق ہیں یہ بچے جنہوں نے قرآن کریم پڑھا ہے، اور مبارکباد کے مستحق ہیں ان کے اساتذہ جنہوں نے انہیں قرآن کریم پڑھایا ہے، مبارکباد کے مستحق ہیں ان کے پیرنٹس اور ان کے والدین جنہوں نے انہیں قرآن کریم پڑھوایا ہے، اور مبارکباد کا مستحق ہے وہ مال دینے والا، وہ وقت دینے والا، وہ سبب بننے والا شخص جس کی وجہ سے یہ مدرسہ قائم ہے۔ میرے دوستو، قرآن کریم کی عظمت پر ایک بات کرتے ہوئے کہوں گا، یہ پاک کتاب وہ کتاب ہے جس کو اللہ نے آسمان سے نازل فرمایا ہے، اور یہ بات آپ اور ہم بخوبی جانتے، مانتے، سنتے، سمجھتے آئے ہیں کہ کلام اللہ اللہ کی طرف سے حضور پاک کے دل اقدس پہ آیا اور حضور کے دل اقدس سے صحابہ کرام نے اس کو لکھا اور لکھ کر امت تک پہنچایا۔ میرے دوستو، قرآن کریم وہ ہے، جب رسالت مآب علیہ السلام اس دنیا سے رخصت ہوئے تھے تو یہ قرآن کریم یوں ایک کتاب کی شکل میں جمع نہیں تھا، بلکہ پتھروں پہ لکھا ہوا تھا، چمڑوں پہ لکھا ہوا تھا، اسی طرح پتوں پہ لکھا ہوا تھا۔ یہ پتے، چمڑے، پتھر قرآن کے گویا کے صفحات تھے، دستاویزات یہی تھی۔ حضور پاک دنیا سے رخصت ہوئے، عقیدہ ختم نبوت کے دفاع کے لیے حضرت ابوبکر صدیق نے جنگ یمامہ کی لڑائی لڑی، اور وہاں پر 1200 صحابہ ختم نبوت کا تحفظ کرتے ہوئے شہید ہوئے۔ مقابلے میں مسلمہ کذاب فی نار ہوا۔ اس کے بعد ہوا کیا؟ معاملہ یہ ہوا کہ وہاں پر 700 قرآن کے قاری شہید ہو گئے۔ اب یہ داعیہ پیدا ہوا، یہ سوال پیدا ہوا، یہ تقاضا پیدا ہوا، یہ سبب اٹھا کہ اگر یوں حفاظ
अगर यूं कुर्रा, अगर यूं हामिलीने किताब दुनिया से जाते रहे, अगली नस्लों तक कुरान कैसे जाएगा, अगली नस्लों तक कुरान करीम कैसे पहुंचेगा, अब क्या तरतीब बनाई जाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनु के दौर अकदस में पैगंबर के सहाबा, पैगंबर की अहले बैत का इस बात पे इत्तेफाक हो जाता है कि हम पत्थरों पे लिखा हुआ कुरान मजीद जमा करते हैं, चमड़ों पे लिखा हुआ जमा करते हैं, पत्तों पे लिखा हुआ जमा करते हैं। आज ही जमा हो गया, फिर क्या करेंगे, इन्हें दो गत्तों के दरमियान एक दस्तावेज की शक्ल देंगे, एक किताब की शक्ल देंगे। भाई ठीक है, किताब की शक्ल मिल जाएगी, आओ जमा शुरू करते हैं। पैगंबर के सहाबा, पैगंबर की आहले बैत ने मेहनत शुरू की है, यूं कलामुल्लाह जमा हुआ। अब उसके लिए कुछ शर्तें भी लगाई गई कि हर आयत को तो आयत नहीं समझेंगे, हो सकता है कुछ मनसूख हो, जो आयत आई फिर बाद में हुक्म उठा लिया। अब किस वक्त की कुरान की आयत को जमा करेंगे, इस पर सहाबाए कराम ने जिस बात पे इत्तेफाक किया, पैगंबर की आहले बैत ने जिस नुक्ते पे इत्तेफाक किया, वो अर्ज़ाए अखीरा था। अर्ज़ाए अखीरा किसे कहते हैं, जिब्राईल अलैहिस्सलाम हर साल आते रमज़ानुल मुबारक में, खुद भी कुरान पढ़ते, रसूलुल्लाह कुरान सुनते, फिर हुज़ूर पाक पढ़ते, जिब्राईल सुनते। इसे रिवाइजिंग कहते हैं, इसे दौर कहते हैं, इसे तकरार कहते हैं, इसे एक दूसरे के सामने पढ़ना कहते हैं। यूं चलता रहता था हर साल, लेकिन अर्ज़ाए अखीरा जो हुज़ूर पाक की दुनियावी हयात, ज़ाहरी हयात का आखिरी रमज़ानुल मुबारक था, उसमें जिब्राईल आए हैं, मनसूख आयतें खत्म, वही जो कुरान थी वही पढ़ी, हुजूर ने सुनी, सहाबा ने उसे मेयार बनाकर दो गत्तों में पूरा कुरान लिख दिया। इसे मेयार बनाया, अर्ज़ाए अखीरा जो पैगंबर करीम ने आखिर वक्त में तिलावत करके उम्मत को सुनाया, उस कुरान करीम की बुनियाद पर आज मुकम्मल कुरान आपके और मेरे पास दो गत्तों के दरमियान मौजूद है। और मेरे दोस्तों, रिसालत मआब अलैहिस्सलाम के सहाबाए कराम पर ऐसे ऐसे वक्त आए कुरान करीम जमा करते वक्त के बंदा उस बात को सुन के दंग रह जाता है। मसलन मैं एक वाकया पेश करता हूं, जब कोई सहाबी कुरान की किसी हिस्से की आयत उठाकर दरबारे सिद्दीक अकबर में लाता, पैगंबर के सहाबा और आले बैत के अजिल्ला अफराद बैठे होते, वो उस आयत करीमा को देखते, उससे दो गवाह तलब करते कि जब ये आयत उतरी, हुजूर पाक पे उतरी, हुजूर पाक ने सुनाई, तुमने लिखी, दो गवाह दो जिनके सामने ये आयत उतरी। वो दो गवाह पेश करता, उसके बाद हुजूर पाक से जिन सहाबा ने हुजूर के मुंह मुबारक से कुरान हिफ्ज किया, मुंह मुबारक से कुरान याद किया, हुजूर पाक के शागिर्द जिन्होंने हुजूर से कुरान याद किया था, वो हुफाज की जमात बैठी होती, उसके सामने वो आयत पेश होती, वो चेक करते, जी जी हमने ये आयत अपने पाक पैगंबर से हिफ्ज की है, हमने ये आयत अपने पाक पैगंबर से याद की है, तो उसे कुरान करीम का हिस्सा बना दिया। इस तरीके पर जमा हुआ, लेकिन कुरान करीम के 30 पारे तो जमा हो गए, 114 सूरतें जमा हो गई, 86 मक्की 28 मदनी जमा हो गई। कुरान करीम की दो आयात पर एक सवाल उठ गया। एक आयत वो थी सूरत नंबर 9, सूरत तौबा की आखिरी आयत, फइन तवल्लौ फकुल हस्बी अल्लाह ला इला, और सूरत नंबर 33 सूरत अहजाब की आयत नंबर 23 पर मसला उठा, मिनल मुमिनीन रिजालुन सदकु मा आहदुल्लाह अलैहि, फमिनहुम मन कज़ा नहबा वमिनहुम मन यंतज़िर वमा बदलू तब्दीला। ये दो आयत वो थी जिस पर दूसरा गवाह नहीं था, लिखने वाला अकेला गवाह था, दूसरा गवाह नहीं था। अब इसको कैसे लिखा जाए, और लिखने वाले अजीम सहाबी रसूल का नाम हजरत खुज़ैमा
बिन साबित अल अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु है, वो आए हैं दरबारे अबू बकर में। पैगंबर के सहाबा अहले बैत के अजिल्ला अफराद बैठे हैं, उन्होंने कहा क्या लाए? कहा ये मैं अपने पास से लिखी हुई दो आयात वो लाया जो मैंने अपने पाक पैगंबर से सुनी थी, हुजूर पे उतरी थी, हुजूर पाक ने सुनाई थी, मैंने लिख कर अपने पास महफूज हुजूर पाक के कहने पे रखा था। कहा जी बहुत ठीक है, आयत आ गई। अब इसमें दो शर्तें थी, हुफाज को याद होना चाहिए जिन्होंने हुजूर से पढ़ा है, हुजूर से याद किया है। नंबर दो, इस पर दो गवाहों का निसाब भी पूरा होना चाहिए। ऐ हुजैमा, जब तू ये बैठा था आयात लिखते, तेरे पास दूसरा गवाह कौन था? बहावलपुर के गयूर मुसलमानों, हजरत हुजैमा ने हाथ खड़े कर दिए, फरमाया और कोई नहीं था, अकेला मैं ही था, दूसरा गवाह कोई नहीं था। सरवर कायनात की जात अक्दस थी या मैं खादिम हुजैमा बिन साबित अल अंसारी था, और मैं कातिब हूं, वह युहसिनुल किताबा, बहुत प्यारी राइटिंग है इनकी, पेंटर के अंदाज में लिखा करते थे, तो इनसे हुजूर ने फौरन लिखवा लिया। इस मौके पर दूसरा गवाह उम्मत में कोई नहीं था, तो हजरत जैद इब्न साबित रजी अल्लाह ने एतराज किया कि सब कमेटी ने बैठ के ये शर्त तय की है कि दो गवाह होने चाहिए, तो दो गवाह तो नहीं है। तो हुजैमा ने कहा कि आपके पास दूसरी शर्त भी तो है ना, कि हुजूर से जिन हुफाज ने हिफ्ज किया है उनको याद भी होनी चाहिए, तो पूछा इन हुफाज से, तो उन हुफाज ने कहा बिल्कुल ये कुरान करीम की आयत है। लेकिन हजरत ज़ैद इब्न साबित कहने लगे ठीक है, मैं भी कुरान का हाफिज, मैंने भी रसूलुल्लाह से पढ़ा, मैं मानता हूं आयत है, लेकिन ये शर्त टूटती है, क्या करें, इस शर्त का कोई हल निकाले। मैंने हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ियल्लाहु अन्हुम जैसे अजिल्ला साहबा को जवाब देना और मुझे इस पे हलफ देना पड़ जाए तो मैं झूठा हलफ तो नहीं दूंगा। कहा भाई इस आयत पे दो दो गवाह थे, इन आयतों पे आप खुद मान रहे एक थे, या तो दूसरा गवाह लाओ। हुजैमा ने कहा मैं झूठा गवाह नहीं हूं, मैं झूठी गवाही पेश नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे पाक पैगंबर का ऐलान है शहादत उज़ूर, झूठी गवाही बंदे को जहन्नम ले जाती है, मैं नहीं जाना चाहता, मेरे पास और कोई गवाह नहीं था। लिखना है लिख लो, नहीं तो अपनी शर्त का जो हल निकालना है निकाल लो। हुजैमा यहां बैठा हुआ है, दरबार तक बात गई। एक मरतबा फिर मशवरे के लिए बुजुर्ग साहबा बैठे, अहले बैत के अफराद बैठे, हजरत हुजैमा की सदाकत पे आज तक एतराज किसी को नहीं था, इनकी दियानत पर एतराज नहीं था, सबको यकीन मोहकम था कि सच्चा है, लेकिन शर्त जो लग गई है हर आयात पे शर्त पूरी, इस आयत पर क्या करें? अल्लाह, आप उठाइए मुसन्नफ अब्दुल रज़्ज़ाक, इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक इब्नुल हम्माम अस्सुनाई अल यमनी रहिमहुल्लाह, हदीस पाक लाए किताबुल क़ज़ा में, फरमाते हैं हज़रत खुज़ैमा के लिए बुजुर्ग साहबा ने एक फजीलत सुनाई और शर्त का मसला हल हो गया। वो फजीलत क्या थी? पाक पैगंबर का दौर अकदस था, रिसालत में आपने एक यहूदी से कर्ज लिया था, बाद में उसको लौटा दिया, जब पैसे आए यहूदी तक कर्ज दे दिया, वो यहूदी जब कर्ज लेकर अपने यहूदियों के पास गया कि मुझे मुसलमानों के नबी ने लिया हुआ कर्ज लौटा दिया, साथी शरारती थे, दोस्त शातिर थे, मक्कार थे, उन्होंने कहा एक सवाल का जवाब दे, तुझे दोबारा कर्जा लेकर डबल पैसे कर देंगे। उन्हें कहा क्या? कहा जब मुसलमानों के नबी ने तुझे ये कर्ज लौटाया कोई गवाह भी था? ये वो पैगंबर अकेले थे। कहा जी कोई गवाह नहीं था, उन्होंने हाथ दर हाथ तन्हाई में मुझे दे दिया। यहूदी शात्रों ने कहा, मक्कारों ने कहा, चालबाजों ने कहा, लूमड़ी की ज़हनियत रखने वालों ने कहा, बस वो झूठी गवाही नहीं देते, चल नबी के पास, उन्हें कहो मुझे कर्जा लौटाओ, और वो कहें तू कर्जा ले गया, तू कहना गवाह पेश करो, मुसलमानों का नबी झूठा गवाह पेश नहीं करेगा, कर्जा डबल मिल जाएगा। ये शातिराना पन चलाए, ये एतराज चलाए, ये ऑब्जेक्शन लाए, ये मामले को लेकर आए तो
वो यहूदी फिर हुजूर के पास आया और बहावलपुर के मुसलमानों में तुम्हारे जमीर को झंझोड़ रहा हूं, मुशरिक है, बेईमान है, काफिर है, लेकिन वो भी मुसलमानों के इस शर्त पे इतना यकीन रखता है कि झूठी गवाही नहीं देंगे। हाय मैं हैरान हूं, आज अदालत के अहाते में एक नीले नोट पर झूठी गवाह की लाइन लग जाती है। ये गवाही है, ये इस्लाम है, ये ईमान है, ये हैरत है कि एक झूठी गवाही एक पैसे की बुनियाद पे। मुसलमानों याद रखो, पाक पैगंबर का फरमान है, शहादत उज़ूर तसीलु इला जहन्नम, झूठी गवाही दोगे तुम डायरेक्ट अपनी जहन्नम को अपने नाम पे अलर्ट कर चुके हो। आज झूठी गवाही की बुनियाद है। अभी मैं आ रहा था, ये मेरे साथ रास्ते में हजरात गाड़ी में मौजूद थे, मुझे एक दोस्त की कॉल आई और वो कहने लगे कि मैं रहता तो अपने वालिद के पास हूं लेकिन अब गवाही देने का वक्त आ गया एक मसाले पर अदालत में और मैं उसका गवाह नहीं हूं। अब मैं अब्बू के हक में गवाही न दूं तो अब्बू घर से निकाल देगा, मैं क्या करूं। मैंने कहा भाई ला ताअत लि मखलूकिन फी मासियतिल खालिक, पाक पैगंबर ने उसूल दिया है, जब तक अल्लाह की नाफरमानी ना हो लोगों की बात मानते चले, मखलूक की बात का एहतराम है जब तक रब की नाफरमानी ना हो, और जब रब की नाफरमानी हो ऐसे हुक्म को पांव की जूते के नोक पर उड़ा दिया जाएगा, उसे तस्लीम नहीं किया। मैंने कहा मैं तुम्हें इजाजत नहीं देता, मैं कहूं बाप की रजा के लिए झूठी गवाही दे दे, ये पुल मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी कल जहन्नम के ऊपर अपनी गर्दन को पुल बनवाएगा, ये मुझ में सलाहियत नहीं है कि मैं तेरे लिए जहन्नम ले लूं। अपने आप के मामला देख लो या अब्बू को समझा लो, अब्बा जी मैं तेरी दुनिया बनाने के लिए अपनी आखरत को बर्बाद नहीं कर सकता, खुला खुला कह दो। हाँ हाँ अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह, शरीयत की मुखालफत में कोई वालिदैन की तात नहीं, शरीयत की हद तक है, शरीयत की मुखालफत में कोई शेख की इताअत नहीं है, शरीयत की हद के अंदर है, शरीयत की मुखालफत में किसी उस्ताद मुदर्रिस मुअल्लिम बड़े शेख तरीकत की कोई इताअत नहीं है, शरीयत की हद के अंदर है। आजकल अजीब मामला है, किसी के हाथ पर बैत कर लो उसे घर में लेकर आ जाते हैं, ये हमारे पीर साहब हैं इनसे तो कोई पर्दा नहीं है, क्यों ये पीर है या हिजड़ा है, इसको किसी किस्म की शाहवानी नजर नहीं मिली, तुमने इससे पर्दा खत्म कर दिया। और खुदा के बंदे हजरत रसूलुल्लाह का घर था, रसूलुल्लाह की हरम, हुजूर की इज्जत, सैयदा उम्मे सलमा उम्मुल मुमिनीन रजी अल्लाह अन्हा तशरीफ फरमा है, साथ एक और बीवी है नाबीना सहाबी अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम आए, जिसके लिए कुरान में अंजाअहुल अमा की आयत उतरी है, वो शरीफ नसब आया जिसके लिए अल्लाह ने उसकी ताईद फरमाई, आंखों से नाबीना वो आए, हुजूर पाक ने फरमाया एहतजबा मिन हो, इससे पर्दा करो। वो औरतें उम्मुल मुमिनीन कहने लगी या रसूल अल्लाह मसला समझा दे, वो क्या नाबीना नहीं है। फरमाया अफाउम यवान, अगर उसकी आंखें नहीं है तो तुम्हारी भी नहीं है, जब तुम्हारी आंखें हैं तुम देखोगे, ये भी बदनजरी है, तुम पर्दा करो। और आज तू एक शेख और पीर की बैत करके उसे घर में ले आता है, मैं कहता हूं उस पीर की बूथी भी जूती के काबिल है जो इस तरह के गुनाह पर भी खामोश रहता है। पता नहीं इसे कोई मोहर लग गई है कि शरीयत की मुखालफत कर दो। मैं एक घर में जलसे के बाद कोई खाने के लिए ले गए तो मोहल्ले के एक बंदा अंदर चला गया, खाने के दौरान मैंने उनसे पूछा, बल्कि शायद खाना लगा भी नहीं था, ये मैं पंजाब के कोने की बात करूं, मैं नाम नहीं लेता, फिर इंटरनेट के जरिए लोगों तक पहुंच जाते हो तो पर्दा रखते हुए बात कर रहा हूं। मैंने कहा जी आपके रिश्तेदार हैं? नहीं नहीं हमारे पड़ोसी हैं। तो मैंने कहा तेरे घर में बगैर पर्दे के ऐलान के क्यों आया? अजी ऐसा है बिल्कुल पर्दे लाया है, अल्लाह की कसम मेरा बाजों का दिमाग इस पर घूम जाता है, लोग कहते हैं आप सख्त बात करते हो, एक बात देखो सुथो नहीं लाओ चवल, तो आपको इजाजत क्या देती है तुझे पर्दा लहा देता है? भाई तुझे इजाजत किसने दी है? तू अल्लाह के हुक्म को खत्म करेगा कल तू शलवार उतार के भी बैठ जा, भी हमने एक दूसरे के सामने शलवारें उतारी हुई हैं, फिर आपको किसने कहा कि आप पर्दा उतारें? जब वो तुम्हारा गैर है ना महरम है फिर तू उससे पर्दा उतारेगा? खावंद के इतने हुकूक तो नहीं होते जितने हुकूक में खावंद ने अपनी बीवी का पर्दा भी किसे खत्म करा दिया? ये गैरत है, ये जमीर है।
भाई इसे इस्लाम नहीं कहते, इसे ईमान नहीं कहते। वजह में हो तुम नसारा तो तमद्दुन में हो यहूद, ये है मुसलमान जिन्हें देखकर शर्माए हनूद। यही कहा गया भाई। तो हमने आज गुनाहों की लाइनें लगा दी और अपनी तरफ से मियां कहते हैं बीवी को तुमने ये करना है और वो शरीयत की मुखालफत में बात मान जाती है, भाई तूने पर्दा नहीं करना, ये दयूसी पन है, ये इस्लाम नहीं। इस्लाम इसे नहीं कहते, ईमान इसे नहीं कहते, दीन इसे नहीं कहते, गैरत इसे नहीं कहते। तो मेरे दोस्तों ये झूठी गवाही पर मैंने बात चलाई थी। यूं झूठे गवाह मिल जाते कहेंगे मेरे लिए इतने पैसों का बंदोबस्त कर लो, मैं तुम्हारे हक में झूठी गवाही देने के लिए तैयार हूं। आग लगती है लग जाए, कोई रोता पीटता उल्टा लटक कर रोता रहे, झूठी गवाही वादा करो अल्लाह से कि हम नहीं देंगे आज के। वादा करते हो? जितने दोस्त बैठे हैं मैं तुमसे इस बात का आद लेता हूं, अल्लाह के घर में हाथ खड़ा करके वादा करो कि कोई जितना मजबूर करे, जितना फोर्स करे, जितनी बातें करे, झूठी गवाही हमारे हक में दो, हम झूठी गवाही नहीं देंगे। ये कोई बात है भाई? ये अजीब तरतीब है। आओ सुनो, यहूदी आया सरकार अकदस के दरबार पे आया। उस वक्त यही साहबी हजरत खुज़ैमत इब्ने साबित अल अंसारी रजी अल्लाह अन्हु हुज़ूर के साथ बैठे हुए थे। उसने आकर कहा आपने मुझसे कर्जा लिया था लौटा दें। हुज़ूर ने फरमाया इन्नी कद क़ज़ैतुक औ कमा क़ाल, कि मैं तो तेरा कर्जा लौटा चुका। उसने कहा बय्यना, सबूत लाइए, दलील लाइए, प्रूफ लाइए, एविडेंस लाइए, गवाह लाइए, कहां आपने कर्जा दिया मुझे। अब रिसालत माबिल सलातो इस्लाम ने उसकी बात पे गौर किया कि तो डबल लेने के चक्कर में बैठा, ये कह रहा गवाह लाओ, और उस वक्त तो कोई गवाह नहीं था जब मैंने इसे कर्जा दिया था। हदीस ज़हन में है ना, ये निकल गई है, मैं वही ला रहा हूं। आप इस्लाम कदरे खामोश हुए ना तो हजरत खुज़ैमा बोले इन्नी अशहद अन्न रसूल अल्लाह कद कज़ा, मैं गवाही देता हूं हुजूर ने तेरा कर्जा दिया है। शर्म नहीं आती हो बेईमाना, दूसरी बार कर्जा लेने आए यूं आगे हुए और गरेबान पे हाथ, और वो यहूदी भागम भाग, हाँ ठीक है ठीक है, जान छुटी, वो भाग के तो चला गया। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने चेहरा अकदस पहरा और पूछा खुज़ैमा क्या किया, क्या गवाही दी, क्यों दी, तुम उस वक्त थे कहा जी नहीं था, तुमने देखा था कहा जी नहीं देखा, फिर गवाही क्यों दी। भावरपुल के मुसलमानों सहाबा की मोहब्बत रसूल देखो, हुजूर अलैहिस्सलाम से इश्क देखो, और पैगंबर पर बिलीविंग और एतमाद देखो, अकल दंग रह जाती है। हजरत खुज़ैमा ने अर्ज किया इजाजत हो तो अर्ज करूं, कहा जी कहो। क्या रसूल अल्लाह, ये मसला आपका है किसी और का नहीं है, ये मसला इमाम और रसूल का है उम्मत का नहीं है, ये गुनाहों से पाक फर्ज, गुनाहों से पाक शख्सियत का है किसी गुनाहगार का नहीं है, आप वो सच्चे हैं, आपने कहा अल्लाह है हमने नहीं देखा, हमने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह गवाहों की सदा लगा दी। आपने फरमाया आपको रिसालत मिली रब की तरफ से, आपको रिसालत मिलते वक्त हमने नहीं देखा, मुअज्जिन ने अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह की सदा लगा के कहा हम गवाही देते हैं आप अल्लाह के रसूल हैं। आपने फरमाया जन्नत है, दोजख है, जिन्नात है, फरिश्ते हैं, शरीफुल अकलाम है, अर्श है, कुर्सी है, सिदरतुल मुंतहा है, सात आसमान है, रकरफ कालीन है, सफर है, आप तक जिब्राइल आयात लेकर आता है, ये सब कुछ युमिनून बिल गैब, हमने बिन देखे गवाही दी, बिन देखे तस्दीक की, बिन देखे इसके तस्लीम करने का ऐलान किया। जब आप इतने सादिकुल मस्दूक हैं, इतने सादिको अमीन हैं, इतने सच्चे हैं, सरापा सच्चाई है कि आपके कहने पे बिन देखे जन्नत की, बिन देखे दोजख की, बिन देखे अल्लाह की, बिन देखे अर्श कुर्सी की, बिन देखे फरिश्तों की, बिन देखे जमीन और आसमानों की, बिन देखे तमाम अंबिया के वाकयात की गवाही दी जा सकती है। तो जब आप फरमाते आपने कर्जा दिया तो हम बिन देखे आपके हक में गवाही क्यों ना दें। या रसूल अल्लाह मेरी भी अर्ज़ है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम खुश हुए और फरमाया खुज़ैमा अंतज़ू शहादतैन, आज के बाद
मैं तेरे लिए अल्लाह की खुशी का यूं ऐलान कर रहा हूं कि मेरा मौला तेरे पे यूं राजी है कि तूने अपने पाक पैगंबर के दिल को यूं ठंडा किया। रब ने फरमाया दुनिया का एक बंदा जब गवाही देगा वो एक शुमार होगा। खुज़ैमा तेरे लिए खुसूसी एजाज है, जब तू गवाही देगा तो डबल शुमार होगा, दुगना शुमार। ज़ू शहादतैन हजरत खुज़ैमा इब्न साबित अल अंसारी रजी अल्लाह अन्हु वो है। हजरत ज़ैद इब्न साबित ने जब एतराज किया कि दूसरा गवाह, कजी याद तो सबको है एक शर्त तो पूरी, कजी दूसरा, तो जो दूसरा मशवरा बैठा उन्होंने कहा खुज़ैमा को जानते नहीं हो, ये तो वो है जिसके लिए डबल गवाहों की शर्त मेरे पाक पैगंबर ने रख दी थी। अब खुज़ैमा अकेला आयत लाया है गवाही डबल के बराबर, ये आयत आज भी कुरान का हिस्सा है। मेरे दोस्तों यूं कुरान जमा होके आपके और मुझ तक पहुंचा, यूं जमा हो कर आया और इन बच्चों ने पढ़ा, मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं यार। ये तो मैंने अजमत कुरान पर बात की, आओ मैं फजीलत अहले इल्म पर भी एक जुमला आपकी खिदमत में करता हूं, तवज्जो रखना। अहले इल्म की बड़ी फजीलत है, बड़े फजाइल है अहले इल्म, आलिम होने के बड़े दराजात हैं। मेरे पाक पैगंबर ने जो दीन के उलूम सीखने के लिए आए उसके लिए फरमाया وَإِنَّ مَلَائِكَ لَتَزَهُ أَجْنِهَتَهَا لِزَرِّ طَالِبِ الْعِلَمْ وَأَنَّ الْحِيطَانَ فِي جَوْفِ الْمَا कहे लोगो जो इल्म दीन हासिल करने आए रब के फरिश्ते इसके लिए पर बिछाते हैं इसकी खुशनूदी के लिए, और समंदर की मछलियां इसके लिए दुआएं मगफरत करती हैं। ये मेरे पाक पैगंबर का फरमान है, सूरज मशरक के बजाय मगरब से निकल सकता है। आका का फरमान झूठा नहीं हो सकता, तो इल्म दीन के हुसूल के लिए इतनी बड़ी फजीलत है तो अपनी औलादों को इल्म दीन के लिए वक्फ क्यों ना किया जाए, अपनी जिंदगी को इल्म दीन के लिए वक्फ क्यों ना किया जाए। और सुनो अहले इल्म की फजीलत, मेरे पाक पैगंबर पे उतरने वाला कुरान करीम बताता है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, जो मैंने आयत खुतबे में पढ़ी है। अल्लाह ने फरमाया महबूबम ये उलमा जो हैं ये हकीकी तौर पर अल्लाह से डरने वाले हैं, यानी इनके दिल में अल्लाह की डर अल्लाह का तकवा मौजूद, ये आहले इल्म है। और मेरे दोस्तों आहले इल्म के लिए मैं एक जुमला कहता हूं, इल्म वाले को जब कुरान करीम मिल जाए हदीस नबविया मिल के वो आहले इल्म बने और इलम के दुनिया में आए तो उसको मकाम दुनिया में भी है उसके आखरत में भी है। हदीस पाक में जिसने कुरान करीम पढ़ा इस पे अमल किया इसे समझा, कल कयामत में वो शख्स सिर्फ अपने लिए नहीं माँ बाप के सर पे भी ताज रखवाने का अहल होगा, और माँ बाप के सर पे जो ताज सजेगा ज़ौउहु अहसनु मिन ज़ौउ शम्स। अहसन अरबी में इसमें तफजील है, इस इंग्लिश में कहते हैं सुपरलेटिव डिग्री वर्ड, इससे बड़ा जुमला नहीं है। अहसनु मिन ज़ौउ शम्स, फरमाया इस शख्स के वालिदैन के सर पर जो ताज छजेगा सूरज भी उसके मुकाबले में रोशनी नहीं दे सकता। और मेरे दोस्तों अहले इल्म पर मैं एक जुमला मजीद आपकी खिदमत में कहता हूं, याद रखें आलिम दीन का सोना बाकियों के जागने से अफजल होता है। आलिम दीन जिस जमीन पे जाए वो जमीन दूसरी जमीन पे फख्र करती है, आलिम दीन जिस पानी से गुजरे वो मछलियां दूसरे पे फख्र करती हैं, जिस दरख्त के नीचे से गुजरे वो दरख्त दूसरे दरख्तों पे फख्र करता है। और आलिम का मकाम और मर्तबा ऐसे है, रसूलुल्लाह ने फरमाया कफजली अला अदना कम, जैसे मेरा दर्जा तुम में से किसी आम के ऊपर कितना बुलंद है वैसे आलिम का गैर आलिम पे इतना बुलंद। और मेरे दोस्तों मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया وَأَنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءَ, क्या लोगो बाप फौत होता है विरासत में बच्चे वारिस होते हैं, अंबिया में हम अंबिया दुनिया से जाते हैं अपने वारिस उलमा को बनाते हैं। आलम पैगंबर का वारिस है, फजीलत अहले इल्म पर ये बात याद रखें, खुसूसन इन बच्चों के वालिदैन से कहता हूं जिन बच्चों ने कुरान करीम को पढ़ा है अपने बच्चों को उलमा बनाओ, अपने बच्चे को आलिम बनाओ, अपने बच्चे को इल्म दीन के लिए आगे लेकर चलो ताकि ये पढ़ा हुआ कुरान तुम्हें बता सके कि अल्लाह का कुरान हमें क्या कहता है, अल्लाह का कुरान हमें क्या बताता है,
माल की लालच में तो दुनिया चलती है आज, माल के लिए लोग जाते हैं, इल्मे दीन के मामलात में नहीं जाते। आओ मैं एक आयत करीमा आपकी खिदमत में पेश करता हूं, आज माल के मामलात उठाने वालों और माल जमा करने वालों, और उस माल को इस तरह रखते हैं जैसे ना उसकी कोई जकात देनी है, ना उशर देना है, ना सदकात देने हैं, ना अल्लाह के लिए जमा कर कर के रखने वालों। सुनो, ये सूरत नंबर 101 सूरत वज़्ज़ुहा पारा नंबर 30 तीसरे पारे का आखिरी पाओ, सूरत नंबर 101 सूरत हुमज़ा है। रब्बे करीम ने फरमाया अल्लज़ी जमा मालं वअद्दधा यहसबु अन्न मालहु अख्लदा कल्ला लयुंबज़न्न फिल हुतमा वमा अदराक मल हुतमा नारुल्लाहिल मूक़दा अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़्इदा। कुरान कहते हैं अल्लज़ी, ऐ लोगो सुनो, मिसाल उस शख्स की जमा अमाला जिसने माल जमा किया फिर क्या किया, वअद्दधा उसकी काउंटिंग की, उसका शुमार किया, उसकी गिनती की, इस महीने इतने हो गए, इस महीने इतने हो गए, इस साल इतना प्रॉफिट मिला, इस साल इतना प्रॉफिट मिला, मैं प्लस में गया माइनस में नहीं गया, वअद्दधा उसको गिनता चला गया, शुमार करता चला गया, नंबरिंग बढ़ाता चला गया, और ये अल्लाह के रास्ते में नहीं देता, और ख्याल करता है या सबू इसका कॉन्सेप्ट ये है, या सबू इसका गुमान ये है, या सबू इसकी ज़हनियत ये है, या सबू इसका माइंडसेट ये है, अन्नमा लहू अखलदा, ये माल का मैं हमेशा मालिक रहूंगा, ये माल हमेशा मेरे पास रहेगा। रब ने फरमाया कल्ला हरगिज नहीं हो सकता, ये माल तेरे पास हमेशा रहे, हरगिज नहीं हो सकता इस माल का मालिक तू हमेशा रहे, ये नहीं हो सकता कि ये माल तू हमेशा अपने पास रख के बैठे, अल्लाह के रास्ते में न देकर सांप बन के माल रखने वालों लयुंबज़न्ना फिल हुतमा, फरिश्तों की जमात आकर पकड़ के इन्हें हुतमा वाली आग में डालेगी, वमा अदरा कमल हुतमा, ऐ पैगंबर इन्हें बता दें क्या जानते हो हुतमा क्या है, नारुल्लाह वो अल्लाह की आग है, अल मुसदा जिसको अल्लाह ने जलाया है, अल्लाह ने सुलगाया है, नारुल्लाहिल मूकदा अल्लाह ने जलाया है, अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़्इदा जिस्म तो जिस्म दिलों को भी जला के भस्म कर दे। और फिर कैसे कोई भाग पड़ेंगे, कहा जी नहीं, इन्नहा अलैहिम मुसदा ये कवर्ड एरिया होगा, इन पर बंद हो जाएगा, इन्हें अंदर डाल के क्लोजअप कर दिया जाएगा, फिर फी आमदी मुमद्दधा जैसे एक लंबे से किसी पाइप में डाल दो, इधर भी बंद उधर भी बंद, बंदा बाहर नहीं निकलेगा, ये भी उस आग से बाहर नहीं निकलेगा। ये अल्लाह का कुरान कह रहा, मैं जंग अखबार के सफे नहीं पढ़ रहा, मैं अखबार जहां और संडे मैगजीन नहीं पढ़ रहा, मैं अल्लाह के कुरान को पढ़ रहा हूं जिसकी जबर जेर की सच्चाई पर हमारा ईमान। मेरे दोस्तों आज हम माल के चक्रों में बैठे हैं, इल्म छोड़ दिया, बच्चे को कमाने पे लगा दिया। मुझसे बहत है एक शख्स, मैं बैरून मुल्क की बात कर रहा हूं, उसके वालिद ने उसे उस दिन कहा क्या पांचवें छठे साल में पढ़ रहा है, बा दो साल बाद मौलवी बन के पिनड़े थे, तूने तो वैसे बैठता है, लिहाजा कारोबार शुरू कर लो। ओए अल्लाह के बंदे क्या सोच है तुम्हारी, सारे बेटे दुनिया के लिए रखे, कोई आखरत के लिए तो रख दे। ना बाबा ना, आखरत के लिए कोई नहीं भाई, ये आलिम बनेगा उनने तेरी दुनिया अच्छी की है, ये तेरी आखरत अच्छी करेगा, नहीं इसकी कोई परवाह नहीं, क्या फिक्र आखरत है। हाँ हाँ, उलमा के पास वो माल है जो खर्च करो तो बढ़ जाता है, जो हलाक के पास वो माल है जो खर्च करो तो कम हो जाता है, ये मैंने नहीं कहा। फख्र सादा खलफा राशिदीन में चौथे नंबर के खलीफा, खलीफा राशिद पैगंबर के सहाबी, अहले बैत के चश्मो चराग, रसूलुल्लाह के चचाजात भाई, हुजूर पाक के दामाद हसनैन के अब्बा, हजरत फातिमा के शोहर सैयदना अलीयुल मुर्तजा रज़ियल्लाहु अन्हु से किसी ने कहा पैसा कितना हमारे पास, माल कितना तुम्हारे पास, हजरत अली ने फरमाया रजीना
قسمت الجبار فینا لنا علم وللجهال مال فإن المال فانی قریب فإن العلم باقی لا يزال. کہا میرے مولا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے, ہمیں جو دیا اس پہ کرم فضل احسان امتنان بجا لاتے ہیں. قسمت الجبار فینا لنا علم وللجهال مال, ہمیں علم دیا ہمارے دشمن کو مال دیا. فإن المال فانی قریب, مال تو ان قریب ختم ہو جائے گا. فإن العلم باقی لا يزال, علم ہمیشہ ہمیشہ رہے گا اور بڑھتا چلا جائے گا. آپ ایک بات مجھے بتائیں, سنو سنو, اگر آپ کے پاس ایک لاکھ روپے ہو, ایک لاکھ میں ایک سو ہزار بنتے ہیں اور یہاں بندے بیٹھے ہیں, ایک ایک ہزار دے دو, لاکھ روپے ختم ہو جائیں گے یا بڑھ جائیں گے؟ بولیے, ختم ہو جائیں گے. اور آپ کے پاس ایک لاکھ چھوڑو, ایک ہزار مسائل دین کا علم ہو, ایک ہزار بھی چھوڑو, ایک سو مسئلے تمہیں پتہ ہو, یار سو بھی چھوڑو, ایک مسئلہ تمہیں دین کا پتہ ہو, ایک حدیث تمہیں پتہ ہو, ایک آیت کا ترجمہ تمہیں آتا ہو, تم ان دو سو چار سو پانچ سو بندوں کو سنا دو, یہ علم بڑھ جائے گا یا ختم ہو جائے گا؟ صدقہ علی المرتضی. ہاں ہاں, حضرت علی نے سچ فرمایا, سیدنا علی المرتضی نے ڈیسیژن لیول پر بات کرتے ہوئے فیصلہ دیا کہ علم دین خرچ کرنے سے بڑھتا ہے اور مال خرچ کرنے سے گھٹتا. میرے دوستو, آپ اپنی اولاد کو یہ مال کیوں نہیں لینے دیتے؟ میں وڈی ماں دا پوترا, میرے واسطے کرسی لئی ہوئے, میں سارے تلے بیٹھے, آپ سب نیچے بیٹھے ہیں, میں بڑی ماں کا بیٹھا ہوں, تم نے میرے لیے کرسی لگائی. ایک ہی وجہ ہے کہ جس کے ساتھ دین کے علم کی نسبت جڑ جائے اسے دنیا میں لوگ عزتیں دیتے ہیں, تو آخرت کی عزتوں کو کیوں نہیں لیا جاتا؟ کیوں نہیں لیا جاتا؟ آپ نے یہاں جلسے میں کسی کا اشتہار پہ نام نہیں چھپا, آپ نے میرا نام چھاپ کے مجھے بلایا, کیوں؟ کیا ہمارے لیے کسی کے ہاتھ نہیں اٹھے؟ ہمارے ماں باپ کو دنیا کی طلب نہیں تھی, ہمارے ماں باپ کو پیسے ضرورت نہیں تھے, ہمارے ماں باپ کی نیڈز نہیں تھی, ہمارے ماں باپ کی خواہشات نہیں تھے, ہمارے والوں کے پیٹ بند تھے, وہ فرشتے تھے, اللہ اللہ کرتے تو انہیں رزق مل جاتا تھا, ان کا چولہا نہیں جلتا, ان کو کھانے پینا نہیں چاہیے. انہوں نے اپنی اولاد کو دین کا علم دیا, دنیا میں بھی ان کو بہتری ملی, قبر میں بھی انہیں سکون ملا, تو اپنی اولاد کو کیوں نہیں لگاتے دین؟ آج دنیا کے پیچھے چلتے ہیں. بھائی کالج یونیورسٹیز پڑھنے سے میں منع نہیں کرتا, آپ پڑھیے, ہم نے پڑھیے, ٹاپ کر کے پڑھیے, یوں نہیں ہے کہ مسجد کی چٹائی سے اٹھ جانے والا یوں کر کے منہ لٹکا کے بیٹھا ہو. ہم نے پڑھی اور میڈل لے کر دیا. مجھے جب انعام مل رہا تھا تو میں نے کہا اچھا بہتر ہے کہ اس دن دھوتی پہن کے بندہ جائے, تہبند پہن کے جاؤ, انہیں بتاؤ کہ مولوی آیا ہے تمہاری اس یونیورسٹی میں, ٹاپ کر کے جا رہا ہے, اور تم ذرا جرت کرو, چوتھا کلمہ تو سنا دو, پانچواں سنا دو, چھٹا سنا دو. جی ہاں, عوام کا جو حال ہے میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں. ایک بندے نے مجھے کہا میرے اوپر جن پڑ گئے ہیں, میں نے کہا آیت الکرسی پڑھا کر, کہتے جی جی, میں نے کہا آتی جی جی آتی آتی. میرے ایک شاگرد نے پوچھ لیا کہ بھائی آیت الکرسی کیسے شروع ہوتی ہے, انہوں نے کہا قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد, کہ چخ ہے تیرا, ککھ نہ راوے تک, وہ آیت الکرسی بھی نہیں آتی. عوام کا یہ حال ہے, اور بات علماء پر, علماء پہ ایسے ایسے اعتراض. ابھی حضرت مولانا حبیب الرحمان مدنی دامت برکاتہ العالیہ, شیخ الحدیث, استاذ الحدیث, جامعہ باب العلوم کے روڈ پکا, گفتگو فرما رہے تھے نا آل علم پر, یقین مانے عالم دین کا وارث ہے, اور آج علماء کو دین کا وارث لوگ سمجھتے نہیں ہیں. لوگوں کا ذہن ہے کہ مولوی صرف مردے نہلائے گا بس, اے مولوی دین کی قیادت بھی کرے گا. یاد رکھو, ولو کری حل مجرمون, کسی کے چہرے پہ جتنی مچھر آتی آ جائے, جتنا اس کا چہرہ چڑھانے کے قابل بنتا ہے چڑھا دیا جائے, جتنے چہرے پہ تیوری آتی آ جائے, عالم علم دین کی بنیاد پہ اس دھرتی پر امت کی ایمان کی حفاظت بھی کرے گا اور امت کی قیادت بھی کر کے دکھائے گا. آج عالم دین ہے تمہاری مدینہ مسجد کراچی تارک روڈ بچی ہوئی. یہ سیاسی عالم دین میدان میں نہ ہوتے, یہ اسمبلی میں جمعیت علماء اسلام نہ ہوتی, یہ مفتی محمود رحمہ اللہ کے نام لیوا بتوالا نہ ہوتا, یہ پورے کا پورا مسجد کی اینٹ سے اینٹ بجا دینا تھا. آج یہ مسجد بنی ہے اور اہل باطل کے سر پر یہ پاؤں رکھ کے بنی ہے, ان کے دل پہ مونگ دل کے مسجد بچی ہے, تو علماء سیاست دان کی. باقی جو سیاسی وڈیرے بیٹھے ہیں کل تمہارے پاؤں میں جھک کے تم سے ووٹ لیتے ہیں, انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا, انہوں نے اللہ کو جان نہیں دینی, آج اس مسجد کے دفاع کے لیے سارے بیٹھے خاموش ہیں.
मैं इसी इतवार को उसी मस्जिद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आया हूं और मैं वहां देख कर आया हूं, वहां बैठे हैं तो आले इलम बैठे हैं, वहां बैठे हैं तो दाढ़ी टोपी पगड़ी वाले बैठे हैं और खुलेआम कह रहे हैं जज साहब तेरा फैसला अपनी जगह मस्जिद नहीं गिरने देंगे। हैरानगी की बात है, कहते हैं पार्क बनाएंगे, मस्जिद गिराओ। क्यों? किसकी जमीन है? सरकारी जमीन है, इससे बढ़ के झूठ इस धरती पे कोई नहीं है। सरकारी जमीन है, 40 साल पहले इस जमीन के कागजात इनके नाम पे मौजूद हैं। एनओसी तुमने दी है, नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दी है, तुमने हमसे बिजली का बिल लिया, हमसे गैस का बिल लिया, पानी का बिल लिया, या 40 साल से हुकूमत ने टैक्सेस लिए, कीमत ली, बिल लिया, उसके बावजूद आज कहते हो हम गिराएंगे। जुर्रत है तो किसी में उसको गिरा के दिखा। ये उलमा ने आपको संभाल के दिया है। इल्मे दीन पर आप खुदा की कसम, मैंने कहा उस दिन हमारे मौला मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह के पोते भाई असद महमूद उस दिन असेंबली में, कौमी असेंबली में वक्त के स्पीकर को ललकार के कहते हैं कलमा तुमने नहीं पढ़ा, तू रूलिंग दे दे इस पे, तू अपनी राय दे दे। हाजी अदालत का मामला है। तो भाई अदालत के बाद मामला पे तो तुम भी बात करते हो, मस्जिद के लिए बोलो। नहीं बोला। मैंने कहा टांग के मुसलमानों तुमने इसे वोट देकर हम मैंने बनाया, खुदा की कसम ये बंदा तुम्हारे वोट पर मसाजिद की जंग लड़ गया। बड़ी बात है यार, बड़ी बात है दीन के लिए। यकीन मानिए पंजाब और बावलपुर के मुसलमानों खुसूसन मौलवियों, मैं तुम्हें कहता हूं आज तुम सियासत इस्लामिया को संभालो, या पैगंबर की विरासत याद रखें। सिर्फ मुसल्ला, सिर्फ मिंबर पैगंबर की विरासत नहीं है, हुजूर पाक की हदीस है सही मुस्लिम में सियासत भी पैगंबर की विरासत है और आलम संभालेगा। हुजूर ने फरमाया कानत बनु इसराइल तसूसुहुम अलंबिया कुल्लमा हलक नबियुन खलफहु नबी व इन्नहु ला नबी बादी फसयकूनु बादी खलफा फयकसुरून। काम्बिया सियासतदान भी होते, नबी भी होते, मैं अंबिया का आखिरी नबी, आखिरी सियासतदान नबुव्वत में हूं, मेरे बाद उलमा आएंगे और मेरे इस चीज के वारिस। तो मौलवियों तुम इस्लामी सियासत को संभालो, खुदा की कसम मस्जिद के हुजरों से निकल के तुम निजाम सल्तनत के लिए आगे आओ। ये सरमायादार, ये वडेरे, ये बाकी मामलात वाले तुम्हारे कदमों में ना बैठे, हमें खुदा की कसम मौलवी ना। मैंने सरहद में देखा है, मैंने अपने यहां देखा है, जब हम किसी मामले में किसी आहले बातिल और खुसूसन उलमा के गुस्ताख के पांव पे दम, उसकी दम पर पांव रखते हैं तो फिर उनकी चीखें हमें समझ आती हैं। आप संभालिए मैदान सियासत, आप यूं ना बैठिए आप सरमायादार और वडेरों के थले लगे रहे और इनकी बात जी नहीं, ना बाबा ना, निकलकर हुजरों में अब अदाए शब्बीरी करनी है। ये बात जहन में रखनी चाहिए। आलिम को पैगंबर का वारिस लोग सिर्फ मिंबर तक समझते हैं, मुसल्ले तक समझते हैं, मेहराब तक समझते हैं। ओए उसी नबी ने जिसने मुसल्ले का वारिस आलिम को बनाया, उसी नबी ने जिसने मिंबर का वारिस आलिम को बनाया, उसी नबी ने जिसने नमाज इमामत जुमे का खुतबा निकाह का खुतबा बाकी मामलात में वारिस आलिम को बनाया, इस्लामी सियासत में भी उसी नबी ने आलिम को वारिस बनाया। भूल जाओ उलमा सियासत इस्लामिया में नहीं आएंगे। कल मुफ्ती महमूद असेंबली में मौजूद थे रहमहुल्लाह, कादियानियत का कला कमा उन्होंने किया, वरना तुम्हारी इसी बहावलपुर की अदालत ने 10 फरवरी 1936 को फैसला दिया है। 1936 से लेकर 1974 तक असेंबली में उलमा नहीं गए तो कादियानी काफर अकलियत करार नहीं आया। जज मोहम्मद अकबर खान तुम्हारी अदालत के थे ना, यही बावलपुर की अदालत थी, नवाब सादिक साहब ने केस हाथ में लिया था रहमतुल्लाह। आज क्या से क्या नहीं हुआ, ये 50 साल तक कमोबेश असेंबली में उलमा की क्यादत नहीं थी तो मसला जेरे बहस नहीं आया। हालांकि 47 में पाकिस्तान बन गया था, इस फैसले के 11 साल बाद, 47 से 57, 57 से 67, 67 से 74, जब तक उलमा असेंबली में नहीं आए कादियानी दन दनाती फिर रही। आज जुर्रत करे ना कोई कादियानी बैठ के इस्लाम
के नाम पे अपने कुफर को फैला के तो दिखाए, हम आईन और कानून के वास्ते से कुरान और सुन्नत के नाम से कुत्ते के गोश्त को बकरे के नाम पे बेचने नहीं दे। कुफर इस्लाम के नाम पे चले कैसे चलेगा? ये तब जब उलमा के मामलात होंगे। आप अपने बच्चे को लावारिस न समझिए। आज कहते हो आलिम बन जाएगा तो खाएगा कहां से? मैं तुम्हारी ये बात कैसे मानूं? क्योंकि जब खाने की बात आती है तो सारे कहते हैं कि कौन ज्यादा खाता है। बोलिए बोलिए। अजी मौलवी ज्यादा खाता है। तो जब मौलवी ज्यादा खाता है तो फिर बच्चे को मौलवी बनाओ। हालांकि इधर कहते हैं मौलवी बनेगा तो खाएगा कहां से? और खुदा के बंदे हम मौलवी हैं। ये अभी हजरत मौलाना और सारे हम बात कर रहे थे कि हजरत शाह जी हमने आपके पास खाना नहीं खाना। कहा जी क्यों? कहा जी इतना खाया कि अब गुंजाइश नहीं। मैंने मौलवियों को देखा है ज्यादा खाने से इन्हें शुगर हो जाती है, ज्यादा खाने से यूरिक एसिड हो जाता है, ज्यादा खाने से बीमार हो जाते हैं। भूख नहीं मरता मौलवी। तुसी एक मौलवी मैं को लिखाओ चाहे जरा भूखा मर गया जी। हाँ तो मैं कई तो आपको सरकारी मुलाजम लिखे सा जेरे हड़ताल की थी खड़ो तनखारी तनखाइयां वधाओ तनखाइयां वधाओ। मौलवी माशाल्लाह 6,000 तनख्वाह ते यार हमाल माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। उको रोला ही कोई नहीं। खेड़े मौलवी को रोल है। मैं पीऊ माँ दी 12वें नंबर दी औलाद हाँ जी। हाँ मेरे वालिद साहब अस 7 बेणी ते 5 बेरा मैंने डू बेरा बचपन च फौत था 12वें नंबर दी औलाद बैठा। तुस आपको पीऊ का ना जिंदा नहीं भी किया अलहमदुल्ला। मैंने भी त्रै शादियां 11 बार जी। हाँ मतलब तुस आपको बाल शोदा बैठे इवें बाल छिता थी बैठे गुस्से च बैठे। मैं ढा सुथरा तजर्बा रखे घर दी बहर दी ढे सुथरे मामलात में जानना भाई उलमा पे कोई प्रॉब्लम नहीं। ऐसे लोग कहते हैं जी मौलवी बनेगा तो खाएगा कहां से? और खुदा के बंदे ये वो खुराकें खाएगा कि दुनिया उस जैसी कुछ नहीं खा सकेगी। ऐसी खुराक तो मेरे दोस्तों चलो मैं इस पर भी एक बात सुना दूं। ये घड़ी खराब है ये मुझे उल्टा उल्टा टाइम दिखाती है। मैं तो क्लोज कर रहा था टाइम। तो चंगे सियाने वे अब उठी घड़ी अगू ला खड़ी वे ये थींदे पौने 8 पैनू पौने 9 लिखे दी पई गिनो। बीबी वसे लोधरा ते दिल फरीदाबाद इो हाल हो सी तो बंदा के बयान करे सी। तवज्जो मेरे दोस्तों आलम ऐसी चीज खाएगा दुनिया इस पर फख्र करेगी। मैं इस पर वाकया दे रहा हूं। इमाम आजम अबू हनीफा अल्लाह इसकी कबर पे करोड़ों अरबों रहमत नाज़िल फरमाए साहबा के शागिर्द सैयदुल फुकहा वल मुहद्दिसीन बैठे हैं। एक शख्स आता है 2-3 मेहमान साथ हैं। इमाम साहब ने अपने शागिर्द को कहा जाओ मुझे साथ बंदा बैठे जो उस जमाने का होटल था। होटल तो नहीं कहें उस जमाने की जो एक वहां पर दूध वगैरह मिलता था। तो कहा उससे दूध के कुछ कप लेकर आओ ताकि मेहमानों का इकराम हो सके। उस होटल वाले ने अपने एक शागिर्द को चंद दूध के कप देकर भेजा। इमाम साहब ने उस छोटे बच्चे को देखा कि इतनी छोटी उम्र में ये कमाने बैठ गया। उसे कहा बेटा जब प्याले उठाने आना तो मुझसे मिलते जाना। इमाम आजम रहमतुल्लाह के पास जब मेहमान चले गए वो आया कहा बेटा क्या करते हो? कहा जी मैं यतीम हूं। अच्छा किसके बेटे हो? मैं इब्राहिम का बेटा हूँ। वो इब्राहिम जो फौत हुए थे? जी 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 जी। क्या नाम है? याकूब नाम है। अच्छा तो इस जगह क्या करते हो? कहा अम्मा ने मुझे यहाँ बतौर शागिर्द ठहराया है। मुझे एक हफ्ते का एक दिरहम मिलता है। हमारे घर का गुजारा उससे चलता है। कहा बेटा तो इस चीज़ को छोड़ दे मैं तुझे हफ्ते के 2 दिरहम दूंगा इल्म दीन पढ़ने आ जा। याकूब नामी बच्चा सुने सुने जरा एंड तक सुने। याकूब उस बच्चे को क्या पता उन्हें को जी बहुत अच्छा प्याले दिया उस्ताजी अस्सलाम वालेकुम। इमाम साहब की क्लास में पहुंचे 2 दिरहम चलता रहा। हफ्ते के बाद जाके माँ को दिया तो माँ शुक्रिया अदा करने होटल वाले का आई। उन्होंने कहा माई साहबा ओ मौलवियों के हत्थे लग गया है मौलवियों के हाथों चढ़ गया है मेरे पे काम नहीं करता किसी और के पास बैठे। कह जी 2 दिरहम का जी मौलवी ने दिए। वह इमाम साहब के पास बच्चे का हाथ पकड़ा उठा कर ले गई। कहा मैंने अपने बच्चे को यहां जाया नहीं करना कल तुझे कोई पकड़ के जेल में डाल दे इसका क्या बनेगा। वो उठाकर दोबारा होटल पे इमाम साहब के मेहमान आए वो याकूब बच्चा फिर देने आया। इमाम साहब ने कहा बेटा जब प्याले उठाने आया ना अब आ जा 5 दिरहम हफ्ते के पक्के छोड़ दे अल्लाह तुझे इल्म का काम लेगा दीन का काम लेगा। बच्चा फिर बैठ गया पढ़ने। माँ को 5 दिरहम दिए। वो हफ्ते बाद फिर आए कहा क्यों मेरे बच्चे का मुस्तकबिल तारीख करते हो क्यों मेरे बच्चे को जाया करते हो? अल्लाह
भावलपुर के दोस्तों इमाम साहब ने गोया अल्लाह की इज्जत पर भरोसा रख के एक जुमला बोला जिसको रब ने हर्फ बहर्फ पूरा किया। इमाम साहब ने कहा अम्मा इस पर जबर न कर, इस पर इसरार न कर, ये बच्चा इल्म पढ़ेगा। तू खाने से डरती है, ये ऐसी खुराकें खाएगा बादशाह भी इस खुराक को तरसेंगे। बहरहाल उस खातून ने ना चाहते हुए भी बात मान ली, चली गई घर। और ये बच्चा पढ़ता रहा पढ़ता रहा पढ़ता रहा और इस याकूब का नाम आज दुनिया याकूब नहीं जानती, इमाम काजी अबू यूसुफ जानते। ये काजी अबू यूसुफ का असल नाम याकूब इब्न इब्राहिम है। दुनिया में सबसे बड़ा इमाम अबू हनीफा का शागिर्द बना जो इमाम शाफी का दादा उस्ताद है। इमाम मोहम्मद के उस्ताद है इमाम काजी अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद इमाम शाफी के उस्ताद है याकूब इब्न इब्राहिम अल काजी। और जब मिल्लत इस्लामिया में अब्बासी सल्तनत का इतना बड़ा दौर था कि उस दौर में सूरज गुरूब नहीं होता, अगर एक मुल्क में सूरज गुरूब हुआ तो अब्बासी सल्तनत के दूसरे मुल्क में सूरज तुलू होता था, मुश्किल नहीं होती थी उनको, इतनी बड़ी सल्तनत थी। कोहे काफ के फलक बोस चोटियों चेचनिया से लेकर बगदाद और तुर्की तक के तमाम रियासत आए मुल्क और मुदन इनकी सल्तनत के तहत थे। इस पूरी सल्तनत के चीफ जस्टिस ऑफ द मुमलिका का ओहदा आया कि किस आलम के सर पे ये पगड़ी सजे जो पूरी दुनिया इस्लाम का एक ही चीफ जस्टिस कहलाए, एक ही काजी उल कुजात कहलाए और उसका फैसला इतना मुबारक हो, इतना बाबरकत हो, इतना बासादत हो, इतना काबिले अमल हो कि उलमा उस पर अमल करना भी शुरू कर दे, अवाम भी उसको मान ले, खवास भी उसको मान ले, इतना आले इलम के पाए का आदमी लाओ तो हारून और रशीद बादशाह की नजर जाके जो टिकी है वो इसी याकूब इब्न इब्राहिम इमाम काजी अबू यूसुफ पे जाके टिकी जो इमाम अबू हनीफा के शागिर्द थे और इन्हें काजी उल कुजात का ओहदा मिला। एक दिन काजी अबू यूसुफ बैठे हैं इतने बड़े मुल्क के इस्लामी काजी और इनके पास खाने का एक तश्त पेश हुआ, पिस्ता बादाम फालूदा काजू इस तरह के ड्राई फ्रूट पेश हुए। उस जमाने में खास खास लोग खाया करते थे, आज के जमाने में खास खास खाते हैं। आम किसी बंदे को कहो जिसने कहो मैंने आधा किलो चलगोजे खाए हैं तुम में एक बंदा हाथ खड़ा करे और मुझसे इनाम ले। मस्जिद में बैठे हो आप कहे मैंने एक किलो तो छोड़ो आधा किलो चलगोजे खाए हैं, आपने खाए हैं? जी हाँ। ये तब्दीली नहीं है, तबाही का दौर है, इन्हें कितने हद तक पहुंचा दिया खाता। मैं हैरान हूं इन यूथियों पे जिन्हें 70 रुपए पेट्रोल पर बंदा चोर नजर आता था, 150 रुपए पेट्रोल पे इनको हाजी नजर आता था। आज भी तबाही का यही दौर है, अल्लाह पाक ने जात अता फरमाया। उस जमाने में भी लोग इतना नहीं खा रहे थे, कोई खास खास चीज थी, गुर्बत के जमाने थे। तो काजी अबू यूसुफ के दरबार में जब ये पेश हुआ तो उन्होंने इस खाने को खाया और थोड़ा छोड़ के रख दिया। बादशाह ने कहा काजी साहब ये खाना तनावल फरमाइए, ये हमें भी कभी कभी मिलता है। अल्लाह, आंखों से आंसू जारी हो गए इस याकूब इब्न इब्राहिम अबू यूसुफ अल काजी के और कहने लगे रहमहुल्लाहु अला अबी हनीफा, अल्लाह अबू हनीफा की कब्र पे करोड़ों अरबों रहमतें नाजिल फरमाए, मेरी अम्मा उस वक्त आई थी जब मैं यतीमी के हालत में एक होटल पे काम कर रहा था, एक दिरहम हफ्ते का मिलता था। मेरे उस्ताद ने मेरी अम्मा को कहा था इसे इल्म दीन पढ़ने दे, ये वो खुराक खाएगा जो बादशाह भी नहीं खाएंगे। उस वक्त अम्मा के सामने मंजर नहीं था, आज मैं अपनी आंखों से ये मंजर देख रहा। भाई इल्म वालों के पीछे खुदा की कसम, रिज्क चल के आता है, दौलत चल के आती है, फिर इल्म वाला सिलेक्टर होता है, वो चाहे तो ले चाहे तो छोड़। आप कहते हो आपकी औलाद आलिम बनेगी तो खाएगी कहां से? ओए जुमा के खुतबे में मिंबर पे मौलवी हाथ में आसा लेकर तुम्हें हदीस सुना रहा होता है, मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया अला व इन्न नफ्सा लन तमूत हत्ता तस्तकमिल रिज्क, जब तक रिज्क पूरा नहीं होगा मौत नहीं आ सकती। तो भाई रिज्क मुकद्दर पे है, रिज्क ख्वाहिश पे नहीं है, मुकद्दर पे है। चमन की फलक बोस चोटियों से चलने वाले अंगूर पे अगर मेरा नाम लिखा है
तो खुदा की कसम वो मेरे दांतों के नीचे आकर चबाया जाएगा, वो मुझे मिलेगा, और अगर मेरा नाम नहीं लिखा तो सामने की प्लेट की चीज भी मेरे मुंह में नहीं आ सकती। भाई रिस्क मुकद्दर पे है, याद रखें, इल्म कसब पे है, सीखना पड़ता है। मन तलब अल उला साहिर अल लयाली, बुलंदियां चाहोगे तो दिन रात जाग के इल्म दीन हासिल करो। खुदा की कसम मैं उन उलमा को भी जानता हूं जिनकी आज बैंक बैलेंस है, जिनके पास गाड़ियां हैं, रब ने उन्हें ऐसे ऐसे अफराद दिए जिन्होंने हदीये में रखकर पेश किया है, और हाल ये था कि तालिब इल्मी में वो किसी होटल पे काम करके अपने किताबों के खर्चे पूरे किया करता था। तो भाई फिर रब देता है, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी के दिल को मोम करके तुम्हारे सामने पेश करता है। हजरत मौलाना इमाम मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमहुल्लाह, बानी दारुल्लूम देवबंद, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, बहुत बड़ी शख्सियतें, बहुत बड़ी शख्सियतें। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह की औलाद हैं, शेखुल हिंद के उस्ताद हैं, हजरत हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह के दादा उस्ताद हैं। 48 साल की उम्र में दुनिया से रुखसत हुए हजरत नानोतवी, लेकिन 48 साल में वो काम किया कि रहती दुनिया तक याद रहेगा। हजरत नानोतवी के पास एक आदमी माल लाया, कहा जी मुझे नहीं चाहिए, हजरत ले लें, कहा जी मुझे हाजत नहीं है, कहा जी ले लें, कहा जी मैंने नहीं लेना। वो जाते हुए हजरत की जूती में वो अशरफियों की थैली रख के गया। हजरत जब मस्जिद से बाहर निकले और पाँव में जूती में पाँव रखने लगे तो कहा लोगो ये शायद उसी का माल लगते हो जो रख के गया। कहा जी हाँ, कहा तुम दीन के वफादार बन जाओ, दुनिया को रब जलील होकर तुम्हारे कदमों में यूं बिखेर देगा। मेरे दोस्तों, इसलिए फजीलत अहले इल्म पर दुनिया भी बेहतर है, आखरत भी बेहतर है। मौलवी मुसल्ले का भी वारिस है, सियासत का भी वारिस है। मौलवी ने हर जगह दीन की खिदमत में अपने आप को आगे रखना है तो आप जरूर भी जरूर इसमें मामलात में आगे भी रहें और अपनी औलाद को भी इल्म दीन पढ़ाएं और आगे चलाएं, करेंगे ना इंशाल्लाह। हजरत जी एक इंजीनियर है अली मिर्जा, उसने आयात के तर्जमे में तीन किस्में बयान की कि सहाबा अव्वल में ईमान लाए, अल्लाह राजी था, मुहाजरीन कहते थे कहता मिला जुले थे, इनकार में कहता था इनसे राजी नहीं है, मुझे बताएं। सबसे पहली बात यह है कि इंजीनियर अली मिर्जा आलिम नहीं है, सिर्फ इंजीनियर है। इंजीनियर होता और आलिम भी होता तो बहुत अच्छी बात थी, लेकिन वो आलिम नहीं है। हमारे उलमा में कोई इंजीनियर भी हैं और आलिम भी हैं। मसलन हजरत जी पीर ज़ुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी दामत बरकातुहुम उलालिया इंजीनियर भी हैं, आलिम भी हैं। तो हमें इंजीनियर मिर्जा पे एतराज़ उस वक्त तक न होता जब तक ये आलिम बन जाए। ये आलिम नहीं है, जस्ट इंजीनियर है। इंजीनियर का काम मसले बताना नहीं होता, इंजीनियर का काम थली सीधी करना होती है, गली सीधी करना होती है, स्ट्रक्चर कायम करना होता है, तामीर बताना होती है, कंधी सिंह दी है कि डिंगी है ये बताना होता है, दीवार टेढ़ी या सीधी, लोग उससे मसले पूछते हैं और उस बेवकूफ़ को जल्लू फाजल्लू बनाया हुआ। इस इंजीनियर में इतनी भी जुर्रत नहीं है जितनी मेरी ये हाथ की उंगली का पोरा है, इतनी भी जुर्रत नहीं है कि अहले इल्म से बात करवा। इसके चेले हमसे रबते में, मैं उन्हें कहता हूँ अपने गुरु को लाओ हमसे बात करे, दो दो चार पे मसला हल हो जाएगा। अजी नहीं, इंजीनियर साहब कहते हैं मुनाजरों से फायदा नहीं है, तो फिर दीन के खिलाफ भौंकने से फायदा है? कैसी बात करते हो, साहबा और आले बैत पर तुम गब गब करो ये फायदा है, और पैगंबर के साहबा और आले बैत पर तुम अपनी उंगलियां चलाओ, हजरत अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा को जालिमा कहो और हजरत मुआविया के खिलाफ बक बक करते रहे, और इस तरह रसूलुल्लाह सल्लम के लिए अजीब ये मामलात है तुम्हारे। ये इंजीनियर का काम है। उस जाहिल को पता ही नहीं है कि मुहाजरीन और अंसार की वैल्यू क्या है। आओ मैं आपकी खिदमत में मुहाजरीन की बात रखता हूँ। अल्लज़ीन उखरिजू मिन दियारिहिम व अमवालिहिम, कुरान कहता है सहाबा वो हैं जिन्होंने हुजूर पाक के दीन के लिए माल भी छोड़ दिया, घर बार भी छोड़ दिया। और अंसार कौन है? जो मदीना में रसूलुल्लाह पर ईमान लाए। और अंसार और मुहाजरीन, हिजरत से पहले वाले मुहाजरीन, हिजरत के बाद वाले बाकी, और मदीना वाले अंसार। सूरत हदीद आयत नंबर 10, रब करीम ने इन तमाम सहाबा के लिए क्या फैसला किया है मैं हैरान हूं। इंजीनियर को एक बात नजर आती है, कुरान करीम के दूसरे मामलात में इसको कहीं नजर नहीं आता। आओ मैं आपकी खिदमत में सूरत नंबर 57, सूरत हदीद की
आयत नंबर 10 पढ़ रहा हूं। रब्बे करीम सूरत हदीद की आयत नंबर 10 में इन साहबा के लिए फरमाते हैं, फरमाया लोगो याद रखो, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक मिन कबल الفتح وقاتل, जो सहाबा इकराम फतेह मक्का से पहले ईमान लाए और जान खर्च की और जिहाद किया, इनका रुतबा बहुत बड़ा। उलाइक आजम दरजतम मिन الذين انفقوا, इनका दर्जा पहले वालों का दर्जा बड़ा है। मिन الذين انفقوا من بعد وقاتلوا, जो इनके बाद ईमान लाए और जिहाद किया उनका रुतबा इनसे कम है। लेकिन वो जिहाद करने वाला मुजाहिद हो, हिजरत करने वाला मुहाजिर हो, या हिजरत के बाद ईमान लाने वाला हो, या पैगंबर का अंसारी मदीने वाला हो, वकुल लव वअदल्लाहु हुस्ना, पैगंबर के तमाम सहाबा से अल्लाह ने जन्नत का वादा किया हुआ है। वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर, अल्लाह तुम्हारे तमाम आमाल की खबर रखते हैं, ये कुरान कह रहा है। और ये जाहिल सहाबा कराम के लिए आयत उठाकर, जी इसमें दाखिल जी इसमें खारिज, बूथी वेखो ते अपनी गल वेखो। आदमी फौत हो जाए उसकी ताजियत में लोग कुलखानी 40वां करते हैं, इस बारे में बताएं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम और अहले बैत हुजूर की मौजूदगी में फौत हुए हैं, पैगंबर ने अपने किसी सहाबी के न कुल किए, न 40वां किया, न 7वां किया, न जुमेरात किया, न बाकी मामलात किए। हजरत रसूलुल्लाह की पहली बेटी हजरत जैनब, दूसरी बेटी हजरत रुकैया, तीसरी बेटी उम्मे कुलसूम, चौथी बेटी हजरत फातिमा, ये चार बेटियां हुजूर की, तीन साहबजादे हैं, एक का नाम कासिम है, एक का नाम तैयब है, और एक का नाम इब्राहिम है। तैयब के पांच नाम है, तैयब ताहिर मुतैयब मुताहिर, पांच नाम है। इसलिए लोग समझते हैं बेटे ज्यादा है, बेटा एक है नाम ज्यादा है, क्योंकि ऐलान नबूवत के बाद पैदा हुए थे। तो तीन साहबजादे कासिम तैयब और इब्राहिम, और चार साहबजादियां, तीन और चार सात बनते हैं, पैगंबर की सात औलादे हैं। छह हुजूर पाक की मौजूदगी में दुनिया से रुखसत हुए हैं, पैगंबर ने अपनी किसी औलाद में किसी बेटी बेटे की वफात पे न कुल किए, न जुमेरात की है, न सातवां किया, न 40वां किया, न सालाना उर्स किया, पैगंबर करीम से साबित नहीं, न हुजूर के सहाबा, न हुजूर की आहले बैत से। आपका बंदा फौत हो गया, पढ़ पढ़ के जितना बख्शो बख्शो, ये कुलों की तरतीब कहां से निकली, ये सातवें की तरतीब कहां से आई, जुमेरातें कहां से आई, 40वें कहां से आई, शरीयत की तरतीब नहीं है, ये अपनी रस्म अपने रिवाज अपने मामलात हैं, तो अपने आप के होंगे, खुदा के लिए से शरीयत के मत्थे न मारो। शरीयत कहती है जब भी चाहो पढ़ के बख्श दो, और यहां ये है जी कुल नहीं पढ़े तो बंदा नहीं बख्शा जाएगा, और खुदा का बंदा तो कुल तीसरे दिन पढ़ता है, जब बंदा गिरफ्तार हो जाए फौरन रिहा कराते हैं, फौत हो जाए हो सकता है फौरन अजाब हो, अभी से पढ़ना शुरू कर दे तो तीन दिन के बाद लगा हुआ है, ये तरतीब शरीयत की नहीं है। हजरत जी फरमाइए मिलाद की शरीयत, मिलाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश को कहते हैं, पैदाइश को सब मानते हैं, पैदाइश को हम मानते हैं, जो पैगंबर की पैदाइश का कायल नहीं है वो बेईमान है। लेकिन पैदाइश पर ये जो भंगड़े डलते हैं, पैदाइश पर ये जो बाकी गैर शरीय खराफात और रसूमात होती हैं, ये पैगंबर के जिंदगी में ये दिन 62 से 63 मरतबा आया है, हुजूर ने न कभी हुक्म किया न कभी आगे मामला। एक बंदा मुझे कहने लगा फबिजालिक फल यफरहु, कुरान में है कि नेकी पर खुश हो जाओ, मैंने कहा बहुत अच्छा, हुजूर की आमद पे हम खुश हैं, जो खुश नहीं है वो बेईमान है। खुश हो जाओ है, खुशी मनाओ नहीं है, मनाओ की दलील चाहिए, खुश हो जाना तो हर मुसलमान का काम है। आप रमजान के आने पे खुश होते हैं या खुशी मनाते हैं? होते हैं तो हो जाएं। आप जो रमजान की आमद पे ढोल बजाएं और खुश मनाने की बात करें तो दलील तो आपसे ली जाएगी ना, तो दलील दिखा दें, दलील है नहीं, ना हुजूर ने किया ना सहाबा ने ना आले बैत ने, तो फायदा खुश होना और है, खुशी मनाना और है, मनाने के लिए दलील चाहिए भाई। हजरत जी मैं हनफी हूं और फर्ज नमाज के बाद हम दुआ मांगते हैं, कुछ अहले हदीस हजरात कहते हैं फर्ज नमाज के बाद दुआ साबित नहीं है, हजरत जी कुरान और सुन्नत से वजाहत कर दें। फराइज के बाद दुआ को सबूत, यूट्यूब पर मेरा बयान मौजूद है, मैंने आयात भी अहदीस भी साहबा के अकवाल और फतावा भी दिए हैं, 12 मिनट का आप मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी लिखें और दुआ बादल फराइज लिखें, आपको पूरा क्लिप मिल जाएगा, उसमें आपको मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा की हदीस भी मिल जाएगी, तफसीर इब्ने कसीर का हवाला भी मिल जाएगा, बहकी का हवाला भी मिल जाएगा, कवायद फिलोमिल हदीस का हवाला मिल जाएगा, एला सुनन का हवाला मिल जाएगा, इमाम रज़ीन का हवाला मिल जाएगा। इन सब में साबित रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम नमाज के बाद दुआ फरमाते थे। और कुछ लोग कहते हैं ऊंची कहां से साबित है, तो भाई नमाज के बाद की दुआ है अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम, पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम इनका सलाम, पढ़ते हैं नहीं पढ़ते? तो हुजूर पाक ने अगर ऊंची ना पढ़ी तो सहाबा को पता कैसे चला, ऊंची पढ़ी है तो पता चला है ना भाई। और अगली बात कि ये दुआ मांगना कोई फर्ज नहीं है, ये एक अच्छा तरीका है, मसनून काम है, आप मांग लें।
मुहद्दिस यूसुफ बिन नूरी रहमतुल्लाह ने मारिफ सुनन में पूरी तफसील से तीन सफ़े इसकी दलाइल पे खर्च किए हैं। अगर आपके आले हदीस दोस्त को ये हदीसें नज़र नहीं आती तो उसके इल्म की कमी है, उसे मज़ीद मुतालिया करना चाहिए। अगर किसी को मिले नहीं उसका हवाला तो इससे हवाला ना होना साबित नहीं होता। भाई मैं यहाँ बैठा हूँ, मुझे यहाँ पर शरबत मिसाल है नहीं मिला, तो इसका क्या माना, इनके घर में चीनी ख़त्म है, शरबत है ही नहीं इस कायनात पर। मुझे दूध नहीं मिला, इसका क्या माना, यहाँ की भैंसें दूध सुखा गई हैं। तो भाई किसी को हवाला नहीं मिला तो इसका क्या मतलब, किताबों से इल्म उनका हो गया, खत्म हो गया, उसको चाहिए किसी दूसरे से इल्म ले ले। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह फौक कुल ज़ी इल्मिन अलीम, हर आलम पर कोई ना कोई आलम की दलाइल मौजूद होते हैं। नौजवान नस्ल इंजीनियर मिर्जा से मुतासर हो रहे हैं, इसके बारे में बता दें। यार मुतासर नहीं हो रहे, दीनदार तबका नहीं हो रहा, बेदीन हो रहे हैं। दीनदार को पता है दीन इंजीनियर से नहीं आलम से मिलता, इसलिए वो मुतासर नहीं होता। आप मुझे बताएं, कभी आप मोची से दवाई लेने गए हैं, एक मोची दवाई देना शुरू कर दे तो आप उससे लेना शुरू करेंगे? और जी इस मोची का रद्द करे, रद्द की जरूरत ही नहीं है, कोई कमला तो यमला है, कह खोती नु हाथ लाया मोची तू दवाई ले सी। भाई मोची से दवाई क्यों लेंगे, उसका काम ही नहीं है, दवाई डॉक्टर से लेंगे। तो भाई इंजीनियर से मसले क्यों पूछे, वो आलिम तो है नहीं, वो तो जस्ट इंजीनियर है, उनका काम थल्ली सीधी करना, गली सीधी करना है, वही पूछे। इसके बावजूद भी कोई उसी से जाकर दीन के मसले पूछते हैं तो मैं कहता हूं मीर भी क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब, मीर भी क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब, उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते हैं। ठीक है, फिर तुम्हारा अपना ही काम है, जो चाहो करते फिरो, फिर समझाने की क्या जरूरत है। हजरत जी नमाज जनाजा के बाद दुआ में एक दोस्त एक आलिम दीन कहते हैं, इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख्लिसु लहु दुआ, जब तुम मय्यित पर नमाज पढ़ो तो इखलास के साथ दुआ मांगो। देखो हजरत जी, इखलास के साथ दुआ मांगेंगे तो नमाज जनाजा के बाद दुआ साबित हो गई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये हदीस हमने पढ़ी है, मिशकात में पढ़ी है और टॉप करके मिशकात को हमने पास किया है, तो हमें सिखा रहा है। सुभान अल्लाह, इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख्लिसु लहु दुआ, जब तुम मय्यित पर नमाज पढ़ने लगो, ये इज़ा माजी पे दाखिल है, पढ़ चुको माना नहीं है चाचे, जब पढ़ने लगो उस वक्त पढ़ चुको, अगर यूं माजी का काम है तो इज़ा कुम तुम इलस सलात फ़ख्सलु वुजूहकुम, फिर कुरान में जो आया है ना कि जब तुम नमाज के लिए खड़े होने लगो तो वजू करो, तो फिर तुम ये तर्जमा करो, जब तुम नमाज पढ़ चुको तो वजू कर लो। साधे बंदे, इज और इज़ा के माने का फर्क, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर के सीगे का फर्क भी नहीं आता कि माजी आल मुस्तकबिल का क्या माने। इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख्लिसु लहु दुआ, जब तुम मय्यित पर नमाज जनाजा पढ़ने लगो तो इखलास के साथ दुआ करो, रियाकारी के लिए जनाजे में ना जाओ कि अगली अगली सौफ में मुझे देखे, तुम छुप कर ठहरो, इखलास के साथ मांगो। इसीलिए तो कहते हैं जनाजे की आखिरी सफ का सवाब पहली सफ से बहुत ज्यादा है कि वहां रियाकारी कम होती है। तो भाई ये मुराद है, और ये मेरी मुराद नहीं है, जिस किताब में ये हदीस लिखी है सुनन इब्न माजा में इमाम इब्न माजा अल कज़विनी रहमतुल्लाह ने ऊपर बाब यही लिखा है कि नमाज जनाजे वाली दुआ मुराद है, इससे सलाम के बाद वाली नहीं है। और अगर तू सलाम के बाद दुआ मांगता है तो मेरा भी एक सवाल हल कर दे, खुदा की कसम मैं तुम्हें घड़ी तोहफा दूंगा, मक्का मुकरमा से मुझे तीसरे ससुर ने घड़ी हदिया दी है, मैं उस हदिया में तुम्हें पेश करूंगा। तुम हंसने लगे, घड़ी पे नहीं हंसे, तुम जिस चीज पे हंसे हो ये शाह साहब भी जानते और मैं भी जानता हूं, ठीक है ना। तो भाई तुम भी, मेरे ससुर साहब ने मुझे दिए, वो आजकल बीमार है, उनके लिए दुआ फरमाए, अल्लाह उन्हें सेहत अता फरमाए, अल्लाह उनकी नस्लों से दीन की खिदमत ले। मुझे कहते रहते हैं कि जब तू गुफ्तगू कर रहा होता है तो रहमत के नुजूल का वक्त होता है, मेरे लिए दुआ किया करें। तो हमारे आज साहब के लिए आप सब दुआ करें, अल्लाह पाक उनसे दीन का काम ले, उनसे उनसी नस्लों से काम ले, आमीन तो कह दो। बीवियां नहीं सुन रही भी, तीसरे सब ससुर के लिए दुआ किया तुम्हें मारेंगी, मारती वारती कोई नहीं है, आमीन कह दो। लोग एक करके बैठे, दूसरी दलाल न चावे, मौलवी देख के ना छुक लिया तो घर की मुंह भी खाना है। तो मेरे दोस्तों एक सवाल मेरा भी हल कर लो, अगर नमाज जनाजा के सलाम के बाद दुआ है, मुझे कोई साथी पेन दिखा दे किसी के पास, जजाक लो इस तरह यूं पेन ले और एक कागज ले, बड़े से बड़े मौलवी साहब जो कहें ना नमाज जनाजा के बाद दुआ है, यूं पेन कागज लेकर उसके पास यूं सामने रखना, उन्हें कहें हजरत मौलाना अल्लाह आपको खुश रखे, आमीन भी कह दो, अल्लाह आपको सलामत रखे, माशाल्लाह हमारी एक टेंशन खत्म कर दे, टेंशन फ्री कर दे,
एक मसले का हल कर दें, इधर लिख के दे दें, हुजूर अलैहिस्सलाम ने कौन सी दुआ मांगी थी वो लफ्ज इधर लिख दें, हम अभी से मांगना शुरू कर देंगे। इस धरती पर इस 7 बर्र आजम में, 6 बर्र आजम में मखलूक है, इस आसमान के नीचे, इस जमीन के ऊपर किसी माँ की कोख ने वो मौलवी नहीं जना जो पैगंबर के सलाम के दुआ के बाद, नमाज जनाजा के सलाम के बाद वाली दुआ के लफ्ज लिख दे। है ही कोई नहीं। हुजूर ने मांगे होते तो लफ्ज होते, मस्जिद आते हो कौन से लफ्ज से दुआ मांगते हो? अल्लाहुम्मा फ्ताहली, मैं लिख देता हूँ, मैं सबूत दिखाता हूँ। निकलते हो तो अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुक, मैं हदीस से दिखाता हूँ, सही मुस्लिम से हुजूर पाक ने पढ़ी है। सोते उठते जागते आते जाते वक्त की दुआएं हम लिख देते हैं, हुजूर ने मांगी हम किताबों से दिखाते हैं। जुर्रत करे वो आदमी जो कहता है मैं पैगंबर की हदीस दिखाऊंगा, वो इधर लफ्ज दिखा दे, खुदा की कसम हम मान जाएंगे, घड़ी तोहफा भी देंगे, बड़ी औखी घड़ी है ये, हैं हम ये तोहफा भी देंगे आपको, तो आप बिस्मिल्लाह करें। मौलवी क्या कहेंगे? लफ्ज तो कोई नहीं है। तो मेरे भाई, जब लफ्ज कोई नहीं है तो उम्मत को लड़ाया क्यों? तो कहता भाई हुजूर ने नहीं मांगी, तुम्हारी मर्जी है मांगो या ना मांगो, मैं देखता कि कोई मांगता है। फिर कहता भाई हुजूर ने नहीं मांगी, हुजूर ने मांगी होते तो लफ्ज होते, इस धरती पे हुजूर के लफ्ज साबित नहीं किया जा सकते क्योंकि हुजूर ने मांगी नहीं। मुल्ला जी के पास इल्म खत्म हो जाएगा, दलील नहीं आएगी आगे, जब लफ्ज ही नहीं है। तो उन्हें कहा जब लफ्ज नहीं है तो फिर क्यों मांगते हो? फिर एक लंगड़ी दलील लाएंगे। वो क्या है? मांगने में हर्ज क्या है? ऐसे कहते बूथी वेखण दी होंगी उस वक्त दिलों की, हर्ज क्या है? दुआ मांग रहे हैं, कोई गुनाह कर रहे हैं, नेकी का काम कर, अल्लाह से मांग रहे हैं, अल्लाह से। अजी हाँ, पूरे बातें इनकी शुरू हो जाती है। फिर दोबारा हाथ पकड़े मालिक साहब, मालिक साहब गुस्सा न करें, थोड़े से ठंडे हो जाए, कूल अप हो जाए, एक मसला बता दें, जो काम हुजूर ने नहीं किया आप कर रहे हैं तो साथ ये कहा करें कि भाई ये मैं कर रहा हूँ, हुजूर ने नहीं किया, ये फरमा दिया करें, ये बात कर लिया करें, ये तो बता देना सर, ताकि लोगों को पता चले मौलवी अली दुआ है, हुजूर अली कोई नहीं, ये भी कह दिया करें। साथ कहें नेकी का काम कर रहा हूं, दुआ है मांग लो, हुजूर ने नहीं मांगी, हुजूर से साबित नहीं, ये कह दिया करें। फिर मैं देखता तो लोग तोड़ी है नेकी मंदिर, फिर मैं देखूंगा कि लोग इसको नेकी कहते हैं। अरे खुदा के बंदे, ये नेकी तब नेकी जब हुजूर ने की होती। क्यों? आओ मैं तुम्हें एक बात करता हूं, सजदा करना नेकी है या नहीं है? बोलते नहीं हो यार, थक गए हो, थक गए हो, ये रे थक के बैठे हाथ खड़े करें, शुक्र बच्चे दा हाथ मौलवी थल्ले की तब यार न चुकी, तवज्जो रखो मेरे दोस्तों, अगर सजदा नेकी है और यकीनन है तो सुबह नमाज में आप इमाम के साथ पढ़ते हैं कितने सजदे करते हैं? गिन लो, गिन लो, पढ़ दे वे फजर नमाज, पढ़ दे वे हैं मौलवी साहब सच दसो, इतना रश होता फजर की नमाज, ये तो मसीत आधे बैठे पढ़ते हैं, न पढ़ा ना लेकिन वाले। और खुदा के बंदे सुबह फर्ज नमाज में कितने सजदे हैं? 4। आप 5 किया करो, जो मौलवी साहब कहना कि नेकी है हर्ज क्या है, उसे कह 5 सजदे किया कर नमाज में, सुबह की नमाज में करेगा, क्यों नहीं करता? नेकी है, सजदा है, 3 बार सुबहान रब्बी अलआला बढ़ जाएगा, एक सज्जा और बढ़ जाएगा। और याद रखना सज्जे से इनकार ना करना, एक इनकार किया था उसने सज्जे से, अल्लाह ने वहां से उसको निकाल दिया, सुजान दे को फखरुज मिनहा फइन्नक रजीम। आज कुरान से पहले उस पर लानत करते हैं, औजु बिल्लाह मिनश शैतान रजीम, शैतान के लिए पहले पढ़, उसने भी सज्जे का इनकार किया था। मौलवी साहब तू 5 सज्जे कर, इनकार ना करना कितने काम और खराब ना हो बने। तो मौलवी जी का एक ही जवाब होगा जो इसका जवाब हो जाएगा, मौलवी कहेगा सज्जा नेकी है, अच्छी बात, 3 बार सुभान रब्बिल आला का सवाब बढ़ जाएगा, लेकिन इधर नहीं करता कि ये काम इधर हुजूर ने हमें नहीं सिखाया। उन्हें कहे मौलवी जी दुआ बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत बड़ा सवाब है, अद्दुआ मुखल इबादत, इबादत का मगज़ है, लेकिन सलाम जनाजा के फौरन बाद हुजूर ने नहीं सिखाया तो नहीं मांगेंगे। कहाँ मांगेंगे? जहाँ हुजूर ने कब्र पर दुआ मांगी है, कब्र पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगे, वहाँ पर जाके अल्लाह अल्लाह और खैर सल्लल्लाहु कर लेंगे तो वहाँ मांग लेंगे, वहाँ की दुआ आप भी मांगते हो, हम भी मांगते हैं, पूरी दुआ मांगनी चाहिए। कहते हैं सहाबा और अहले बैत के गुस्ताख का जनाजा पढ़ाना कैसे? जामे तिरमिज़ी अबवाबुल मनाकिब जिल्द नंबर 2, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जनाजे पर आकर फरमाया इन्नहु युबग़िज़ु उस्मान फअबग़ज़हुल्लाह, इसका जनाजा नहीं पढ़ना चाहिए, ये उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला से बुग़्ज़ रखता था, इससे अल्लाह नफरत करता है। तो
इसलिए किसी सहाबा और अहले बैत के मुनकर के जनाजे पे नहीं जाना। कुछ लोग कहते हैं जनाजा पढ़ाया तो निकाह गया, जहरी बात है। सहाबा कराम का गुस्ताख हो, अहले बैत का गुस्ताख हो, उस बेईमान का जनाजा पढ़ाए तुम्हारा निकाह बचेगा? रानदा ख्याल करके बजाय, ठीक है। जज़ाकुमुल्लाहु तआला, अल्लाह आपको खुश व खुर्रम रखे, सिरात मुस्तकीम पे रखे। व आखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं आप हज़रात से एक गुजारिश करके बात ख़त्म कर रहा हूँ। वो गुजारिश ये है कि आपकी मोबाइल जेब में मौजूद है, ये जो मोबाइलें हैं ना जेब में आपके मौजूद हैं, इस मोबाइल में किसी माँ बहन बेटी की तस्वीर रख के उसकी इज्जत ख़राब न करना, इस मोबाइल पर गुनाह न करना, इस पर बदनजरी बहुत होती है। अगर मोबाइल चलानी है, अगर नेट वाला नहीं चलाते मोबाइल तो तुम्हें मुबारक हो, तुम इस फितने से दूर हो, और अगर हर सूरत चलाते हो तो अल्लाह के लिए दीनदारों को देखा करो, हक वालों को। ये मेरी गुफ्तगू बराह रास्त चल रही थी, पूरी दुनिया में 1.2 मिलियन फॉलोअर्स हैं हमारे, अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का करम है। वरना मेरी तरह इस उम्र में आपको हमारे तबके में 1.2 मिलियन फॉलोअर्स का बंदा नहीं मिलेगा। सफेद दाढ़ी से लेकर सुर्ख दाढ़ी तक आप देख लें, आपको नहीं मिलेगा। ये खालिसतन अल्लाह का करम है जो अल्लाह ने हमें अता फरमाया। तो मेरे दोस्तों, आप फेसबुक पे लिखे मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी, आपको रोजाना के बयानात मिलेंगे। आप यूट्यूब पर मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी सर्च करें, आपको 2 लाख के लगभग हमारे पूरे सब्सक्राइबर का चैनल मिलेगा, रोजाना की वीडियोज उसमें आएंगे, करेंगे ना इंशाल्लाह। और मेरे जाने के बाद शाह साहब को यह ना कहना कि कौन सा मौलवी बुलाया था, सर पे पगड़ी रख के, मुंह पे दाढ़ी रख के, और मेहराब में बिठाकर मस्जिद में उसने इंटरनेट की तरगीबें दी हैं। भाई मैं तरगीबें नहीं दे रहा, तरतीबें दे रहा हूं। तरगीब कहते हैं सारे करो, तरतीब कहते हैं जो गलत कर रहे हैं वो ठीक करें। हजरत जी मौलाना इलियास देहलवी रहमतुल्लाह ने मस्तूरात की जमात शुरू फरमाई तो किसी ने कहा हजरत आपने औरतों को घरों से निकाल दिया। कहा जी नहीं, औरतें पहले घरों से निकली थी, मैंने रुख बदला है, बाजार ना जाओ, अल्लाह के रास्ते में आ जाओ, ठीक है। तो भाई मैंने भी आपका रुख बदला है कि आले बातिल को न देखें, आले हक को देखें। जजाकुम अल्लाह तआला।